अगर मैं तुमसे कहूं कि तुम्हारा दिमाग कभी कभी नकली आवाजें खुद बना सकता है। वैज्ञानिकों के अनुसार जब इंसान बहुत ज्यादा तनाव या अकेलेपन में होता है तो उसका दिमाग ऐसी चीजें सुनना शुरू कर सकता है जो असल में होती ही नहीं। लेकिन एक केस में एक आदमी हर रात अपने कमरे में फुसफुसाहट सुनता था। उसे लगता था कोई उसका नाम ले रहा है। पहले सबने कहा यह सिर्फ उसका वहम है, लेकिन फिर उसने अपने फोन से रात की रिकॉर्डिंग की और रिकॉर्डिंग में सच में एक धीमी आवाज सुनाई दी। आवाज सिर्फ 3 शब्द बोल रही थी, डोंट फॉल asleep। सबसे डरावनी बात, उस आदमी ने दावा किया कि उस रात के बाद वो कभी दोबारा नॉर्मल तरीके से सो नहीं पाया।